ये पक्षी बोर्नियो, सुमात्रा और मलय प्रायद्वीप के वर्ष वनों में रहता है। ये अपने अनोखे पंखों और व्यवहार के लिए काफी मशहूर है। नर पक्षी की बहुत लंबी पूंछ होती है, जिसकी लंबाई पूरे साइज की 75% होती है। नर अपनी इतनी लंबी पूंछ का डिजाइन बनाकर मादा को आकर्षित करते हैं। इनका इस तरह का डिजाइन देख कोई भी हैरान हो जाएगा। इस पक्षी का ये टैलेंट सच में काफी काबिले तारीफ है। इनका लगातार शिकार होने की वजह से इस खूबसूरत पक्षी की संख्या में काफी कमी आई है।